एक गेमिंग पीसी न्यू बिल्ड करने का ऑर्डर आया है। सारे सामान को आइए निकालते हैं डब्बे से। ये एक लैपटॉप का कीबोर्ड है, अभी उसको भी चेंज करेंगे। इसका वीडियो भी जल्दी अपलोड हो जाएगा। ये उसका फ़ैन है, ये ग्राफिक कार्ड 730 और ये SMPS है। ये एक लैपटॉप का बैटरी है और ये पीसी का जो है मदरबोर्ड है B450 और ये उसका कैबिनेट है थोड़े सस्ते रेट में। कैबिनेट को बाहर निकालते हैं। ओके है और केबल है सब ओके है। उसके बाद इसको मदरबोर्ड को असेंबल करना है। प्रोसेसर पहले से ही लगा हुआ है, सॉरी गाइस। सब चीज़ कंप्लीट हो रहा है तो मात्र इसको ये उसका फ़ैन असेंबल करना है ना। पहले से कूलेंट लगा हुआ है इसमें। इसका है तो फिर है नहीं तो ये मदरबोर्ड पे जाली। इसके लिए इस 4 नोट को पहले खोलना होगा इस फैन के लिए। रही अरे वो रही ना। चल कस, बराबर। फिर उसको हल्का। ये लगा फैन का वायर। ज़्यादा नहीं, बस वो थोड़ा तिरछा है, नाम से कसाते हैं। ये बैठेगा। अच्छा, सारा लगने में थोड़ा दिक्कत हो करता है। ज़्यादा क्वालिटी हुई तो 7-8 हज़ार की बात होती है, ज़्यादा क्वालिटी हुई। हाँ, पुराने वाले SMPS को निकाल लेंगे। चारों नटों को कस लेते हैं। कस्टमर को उतना ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है, इसलिए वो SATA SSD लगवा रहे हैं। तो इसमें 2 नट पहले से लगा लेते हैं ताकि हम लोगों को उसमें लगाने में आसानी हो। कैसे ये इसको लगाएंगे। CPU का पावर ये लग गया। ये मेन पावर सप्लाई ये लग गया। USB
जिस तरह हर वीडियो में मैं करता हूँ अपना रीस्टार्ट और पावर को एक साथ। और ये रीस्टार्ट पावर पहले, और ये एलईडी के लिए। ग्रीन जो है प्लस है, वो इधर रहेगा आउटसाइड। ये लग गया। ये हो गया स्टार्टर कनेक्शन। और ये स्टार्टर कनेक्शन, क्योंकि इसमें पहले से ही विंडो डाला हुआ है कस्टमर का, इसे फॉर्मेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। GT 730 कस्टमर के काम चलाने के लिए कैसेट है, पर इसका कोई काम नहीं आजकल। और ये छोटे CPU के लिए है, ये क्योंकि लार्ज कैबिनेट है, लगाते हैं PCI। और ये हो गया सेट। इसमें लगाएंगे एक नट। अभी पाला गया था। करते हैं केबल मैनेजमेंट थोड़ा बहुत। चल ठीक है। हाँ सबसे पहले आपको बायोस में जाना होगा, डिलीट बटन दबा के। एडवांस में जाना है, क्लॉकिंग, इसको ओवर क्लॉकिंग मोड में कर देना है। AMD स्पीड और इन्हेंस करने के लिए इसका ओवर क्लॉकिंग करते हैं। बाकी सब ठीक। इसको F10 करके सेव कर देना है। अभी सिस्टम होगा रीस्टार्ट। और हमारा कंप्यूटर रेडी। ऐसे ही वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें फ्रेंड्स।